रात के 9 बज गए हैं, अभी तक बिट्टू और बबलू घर नहीं आए। रात भर बाहर खेलने में रहते हैं। परेशान कर दिया बिट्टू और बबलू ने। बिट्टू, ए बिट्टू, बबलू, ए बबलू, बबलू। कितना अच्छा कुत्ता है, कितना अच्छा कुत्ता है। आहा, इतनी रात को कहाँ से आ रहे हो? और ये कुत्ता कहाँ से लाए? हम खेल के आ रहे थे, ये कुत्ता हमको रास्ते में मिला। जैसे ही कुत्ते ने मुझे देखा, मेरे पास आकर मेरा मुंह चाटने लगा। ऐव, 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 ऐव। मैंने सोचा कितना अच्छा कुत्ता है, फिर मैं इसको घर ले आया। बेटा तुझे पता है ना, तेरे पापा को कुत्ता बिल्ली पसंद नहीं है। फिर तू कुत्ता क्यों लेके आया? कुत्ता क्यों लेके आया? जा बाहर छोड़ के आ। पता नहीं किस आवारा कुत्ते को उठा लाया। जा छोड़ के आ, जा जल्दी जा। मम्मी प्लीज, हम इस कुत्ते को पालेंगे। देखो कितना अच्छा कुत्ता है, इसका चेहरा देखो कितना मासूम है। आहा, बेटा मैं तो कुछ नहीं कहूँगी, लेकिन तेरे पापा ने अगर ये कुत्ता देख लिया, तुझे मार कर तेरे पापा कुत्ता जैसा बना देंगे। जा जल्दी छोड़ के आ, जल्दी छोड़ के आ। तेरे पापा का आने का टाइम हो रहा है, जल्दी छोड़ के आ। प्लीज मान जाओ, हम इस कुत्ते को रख लेते हैं। तू रख लेते हैं मत बोल, जल्दी छोड़ के आ। लगता है तेरे पापा आ गए। हाँ, पापा आ गए। तेरे पापा ने कुत्ते को देख लिया, तुम्हारे साथ साथ मुझे भी गालियाँ देंगे। जल्दी छुपा भाई, छुपा इस कुत्ते को। हाँ छुपाता हूँ। बिट्टू के पापा आ गए। पापा आ गए। ये बता, इतनी देर तक दरवाजा क्यों नहीं खोला? अरे वो मैं खाना बना रही थी। खाना नहीं खाना, सुबह उठकर खाऊंगा। मैं सो रहा हूँ। आज ऑफिस में बहुत काम हो गया था, मैं थक गया हूँ, मैं सो जाता हूँ। हाँ सो जाओ, आराम से सो जाओ। बिट्टू तू खाना खाएगा? मुझे खाना नहीं खाना है। हम कुत्ते को खाना खिला देते हैं, क्या पता कुत्ते को भूख लगी हो। कुत्ता कहाँ है? कुत्ता कौन सा कुत्ता बेटा? अरे वो मैं अपने भाई बबलू को कुत्ता बोल रहा हूँ। अरे बिट्टू के पापा। बिट्टू बबलू को कुत्ता बोल रहा था। बबलू कुत्ता भाई खाना खाएगा? खा ले खाना खा ले। नहीं भाई, मैं खाना नहीं खाऊंगा, तूने मुझे कुत्ता बोला, मेरा पेट भर गया। कितना अच्छा है ना हमारा बबलू, बिल्कुल कुत्ता जैसा। है ना बिट्टू के पापा? अरे चुप, सो जा। दिमाग खराब कर रही है, वैसे ही ऑफिस के काम से थका हूँ, सोने नहीं देते। अब आवाज नहीं आनी चाहिए। कुत्ता? कुत्ते की आवाज कहाँ से आई? वो पापा, कुत्ते की तरह मैं भौंक रहा था। मुझे कुत्ते की तरह भौंकने में बहुत मजा आता है। अरे चुप, इधर आ। क्यों? अबे इधर तो आ। ये लो। ओह, कितने जोर से मारा। आई। कुत्ते की तरह भौंकेगा, कुत्ता है तू? हैं? तुझे पता है मुझे कुत्ते पसंद नहीं है। बेटा भौंकना तो दूर, इस घर में कुत्ते का नाम मत लेना। बबलू कहाँ है? बबलू भाई, तुम दोनों का दिमाग ठीक है? हाँ, सो नहीं सकते? सो जाओ। बबलू सो। और तू क्या खड़ी है? तू भी सो। इतनी रात में कौन आया होगा? मैं चोर हूँ, चोर।
घर में जितना रुपया पैसा है निकाल के दो, वरना मैं गोली मार दूंगा। मैं चोर हूँ, चोर। चोर? पापा, हमारे घर में चोर आ गए। आओ चोर, आओ आओ आओ, बैठो बैठो बैठो। अबे चुप। क्या बैठो बैठो? हाँ, वो चोर है, मेहमान नहीं। ये नहीं हल्ला करूं, शोर मचाऊं। तू क्या चुप है? हल्ला कर। चोर आ गए, चोर आ गए, ऐसे शोर मचा। बचाओ बचाओ, हमारे पड़ोसियों बचाओ, हमारे घर में चोर घुस गए। बचाओ बचाओ बचाओ। बिट्टू के पापा, पुलिस को फोन करो, पुलिस को। अरे चुप, बहुत देर से बकवास सुन रहा हूँ तुम्हारी। गोली मार दूंगा, गोली। मैं सिर्फ चोर नहीं, गुंडा भी हूँ, गुंडा। गोली मार दूंगा। घर में जितना रुपया पैसा है सब निकाल के दो, सब निकाल के दो। कहाँ रुपया पैसा? हमारे पास कुछ नहीं है, हम बहुत गरीब हैं, है ना बिट्टू के पापा? हाँ हाँ, हम बहुत गरीब हैं, हमारे पास कुछ नहीं है। हाँ हाँ, चोर अंकल, हमारे पापा बहुत गरीब हैं, इनके पास कुछ नहीं है, बिल्कुल नल्ले हैं, नल्ले, कंगाल, है ना पापा? अरे चुप, बिल्कुल चुप। ए कालिया, अगर मेरे 10 गिनने तक इन्होंने रुपया पैसा और घर में जितने जेवर हैं नहीं दिए तो इनको गोली मार देना। 1 2 3 4 5 6। हमारे घर में कुछ नहीं है, गोली मत मारना। जाओ जाओ, किसी दूसरे घर में चोरी करना। जाओ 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 जाओ। अरे चुप कर। 7 8 9 और 10। अरे अरे चोर अंकल, रुको रुको, मैं बताता हूँ, गोली मत मारना। सोना चांदी के जेवर और रुपया पैसा कहाँ रखा है, मैं बताता हूँ। पापा बता दूँ? कुछ है ही नहीं तो बताएगा क्या? चोर अंकल, इनकी मत सुनो, मैं बताता हूँ। रुपया पैसा और सोना चांदी के जेवर इस बिस्तर के नीचे रखे हैं, नीचे निकाल लो। अरे पागल हो गया है क्या? कहाँ रखा है? अरे पापा, ले जाने दो, ले जाने दो, वरना गोली मार देंगे। वाह, कितना होशियार बेटा है तेरा। बेटा, मैं तुझे गोली नहीं मारूंगा, लेकिन इन सबको गोली मारूंगा। रुक, पहले रुपया पैसा निकाल लेता हूँ। ए कालिया, अगर कोई अपनी जगह से हिला तो गोली मार देना, गोली। अरे काट दिया, अरे काट दिया। बचाओ बचाओ बचाओ। कालिया, रुपया पैसा सोना चांदी बताकर नीचे कुत्ता छुपा के रखा है, कुत्ता। भाग, ये काट देगा। अरे भाग। हट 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 हट। काट कुत्ते, काट काट। भाग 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 भाग। ये कुत्ता हमारे घर में कैसे आया? ये कुत्ता हमको बाहर मिला तो हम घर ले आए। वाह बेटा वाह, बहुत अच्छा किया तूने। आज इस कुत्ते ने हमको बचा लिया, वरना वो चोर हमको मार देते। आज के बाद ये कुत्ता हमारे घर में ही रहेगा। हैं? ये कुत्ता हमारे घर में रहेगा? अरे वाह, ऐसे चोर रोज आते रहे, मेरा तो काम हो गया आज। हे ऊपर वाले, ऐसे चोर मेरे घर में रोज भेज देना, ताकि मेरे पापा मेरी सारी बात मान लें। अरे चुप।